हाँ हाँ, वोरी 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 वोरी। क्या सुंदर जानती है। अभी यहाँ पे कुछ आवाज़ आई है। देखिए दिखते नहीं है। स्पॉटेड डियर काफ़ी बड़े साइज़ के, और जैसे मैं बोल रहा हूँ तो देख रहा है इधर। स्पॉटेड डियर का साइज इतना बड़ा। और थोड़ा सा पीछे ये सरपेंट ईगल, और जो इसका नाम रखा गया उससे आप समझ सकते हैं क्यों इसका ऐसा नाम रखा है, क्योंकि सरपेंट यानी सांप खाता है। देख कैसे लिया वो तो अभी भी दिख रहा है। ये देखिए आगे, उधर देखिए उधर। हाँ अब देखा, एक्चुअली भी सरपेंट ईगल की फ़्लाइट जो है ना, मुझे दो बर्ड्स हैं उनकी फ़्लाइट बड़ी अच्छी लगती है, एक सरपेंट ईगल की और एक धनेश पक्षी। और ये हमारे जिप्सी में एक मेहमान आ गया है, तो मेरी फेवरेट बर्ड है, एक नाइट जार। हाँ हाँ, वोरी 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 वोरी। अच्छा, इसमें जो मेल होता है ना, मेल वो वाइट होता है, फीमेल ऑरेंज होती है, फीमेल ऑरेंज होती है, वोरी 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 फीमेल। हाँ हाँ, वोरी। उनको देख के ऐसा लगता है जैसे फेरी होती है ना, फेरी। जो मेल होता है ना, मेल के पीछे एक बहुत लंबी सी पूंछ होती है वाइट कलर की। हाँ, वो पानी में आ रही है क्या? पानी में से, हाँ। वैसे तो इवनिंग के टाइम पे बर्ड्स ऐसे आवाज़ करने लग जाती हैं, पर ये कुछ ज़्यादा ही कर रही हैं। यहाँ थोड़ी देर हम वेट करते हैं। अभी हम जो ग्रीन होल है, वाटर होल, वहाँ पे हमने काफ़ी देर तक वेट किया। ग्रीन वाटर होल है वो इसके पैरेलल है, इधर इस साइड में। अभी थोड़ी देर यहाँ पे वेट करके देखते हैं कि क्या यहाँ का माहौल होता है। ऐसा उस जंगल का माहौल मज़ेदार ही होता है। और ये इतने सारे आपको ये जो बबल्स दिखाई दे रहे हैं ना, ये सारे के सारे मेंढक हैं। ये सारे मेंढक हैं। मेंढकों के पास घूम के आते हैं एक बार।
यहाँ से नहीं दिख रहा है कुछ। देखो आपको दिख रहा है? हाँ लेकिन कम दिख रहा है। हाँ इसमें दिख रही है। यार क्या सुंदर जानती है। ये है ग्रेट हॉर्नबिल, क्या ज़बरदस्त फ्लाइट थी इसकी। अभी यहाँ पे कुछ आवाज़ आई है तो हम रुक के थोड़ा सा देखते हैं कि क्या क्या हो सकता है। इस साइड से आई आवाज़। ये क्या है? अभी यहाँ पे कुछ आवाज़ आई है तो हम उसमें थोड़ा सा देखते हैं कि क्या हो सकता है। इस साइड से आई आवाज़। पाँच बज के 40 मिनट होने वाले हैं और हमारी 6 बजे तक की है सफारी। उसके बाद हमें FRH में जाना होगा। तो अभी हम ग्रीन वाटर होल है वहाँ से अभी जा रहे हैं पिंक वाटर होल की साइड में। टाइगर की हमें कोई साइटिंग नहीं हुई, ना अभी कोई कॉल वगैरह हो रही है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि टाइगर या लेपर्ड या कोई भी प्रेडेटर आए तो हर बार कॉलिंग होती है। अगर ऐसा हो तो फिर वो अपना शिकार ही नहीं कर पाएंगे। अभी यार ये देखिए इधर ये जो पत्ता था ना भाई, ये मैं एकदम से नज़र गई तो मेरे को लगा टाइगर बैठा हुआ है। देखो वो सामने ये इस तरीके से पड़ा हुआ है। तो कई बार जंगल में ऐसा हो जाता है कि आपको ये जो सागौन के पेड़ हैं इनके जो पत्ते हैं जो पीले होकर टूट जाते हैं, तो गिरे हुए पत्ते आपको टाइगर का फेस नज़र आएगा। ये जो बर्ड्स होते हैं ये वाले हैं जंगल वेपलर, ये प्रीडेटर्स को देख के बड़ा शोर मचाते हैं और जब ये बोलते हैं तो इसका मतलब आसपास कोई ना कोई प्रेडेटर है। अरे पीछे कॉल हो रही है। उधर तो नहीं हो रही है। पीकॉक नहीं थी, वो था स्पॉटेड डियर। अच्छा रुकना नबी जी रुकना। तो फ्रेंड्स अभी करीब 11-12 मिनट बचे हैं हमें वापस जाने के लिए और हमने सोचा एक बार हम एक राउंड मार के आते हैं पिंक होल की साइड में। तो देखते हैं कुछ साइटिंग होती है कि नहीं, क्योंकि अभी वहाँ से जब हम आ रहे थे तो वहाँ स्ट्रेस कॉल हो रही थी।
है